दोनों में से कौन चाहिए? मुझे चाहिए ये। तो ये लो। जालिम ने नहा दिया मुझे। और खुद खा रहा है। मुझे इंसाफ चाहिए। तुम कौन सा लोगी? ये वाला। ये ले ठूस ले। मेरा तो बैड लक ही खराब है। अरे ये क्या कर रहे हो? बैड लक का इलाज कर रहा हूँ। तू क्या लेगी? ये वाला। ले तू भी ठूस ले। अरे वाह, खा के मजा आ जाएगा। हाँ चुड़ैलों, खूब मजा लो। ए चल मार मुझे। अरे वाह, अब तो और मजा आएगा। चुड़ैल थोड़ा धीरे मारना जरा।